ये सुबह का टाइम है, चलो मारते रहो, बस गाड़ी हंसती रहती है, स्टार्ट नहीं होती, रेस नहीं लेती। वो इसके टैपट आटो होते हैं, इसके टैपट जाम है। अभी ये खोलेंगे, नहीं तो हेड खोलना पड़ता है। हम इधर ही करके आपको दिखाएंगे। तो हेड खोलना पैसी है, हेड बात करी तू हेड खोल मेरी। मारो सर बस एक टैपो ठीक है बुकाया मार ये भी जाम ही टैपो जाम चेक कर आती उस गड़ी नहीं खड़ी हो लगे अगर भाई तुझे ही खड़ो खुदा में हस्ती हेड नहीं खोलना हेड पर ने ज़्यादा आसानी है ताजी है कुछ की जाकड़ो ये भी बेचानी भी है ताजी से पटी की एक से एक बार ठीक है ना नहीं पता ये चेक कितनी नहीं है क्लियर रगड़ा तो क्लियर कर दी नहीं 8 दी कर सेंस ये ठीक है तले अच्छा छड़ियां दे गल्लां तुसी नंबर ठीक हो गई आप वो अच्छी था जी करो पहले गड़ी कचरा जो गया तो पता नहीं करती ये ठीक है ये जो होना चाहिए सारे ये कर तले कर एक नंबर तले ऐसी है और नहीं पहना था वो एक ही जगह एक नंबर है ना वो यार गेस्ट ही मार ओ मार करो लाइट कंट्रोल लाइट ये अब ओके हो गई है ये गाड़ी अब आपके सामने है। इसका टैपट का मसला था अगर आपकी भी गाड़ी में ऐसा मसला है तो हमारे पास से तशरीफ लाएँ, हम बिल्कुल आपका हेड भी नहीं खुलेगा और हमारे उस्ताद आपको तैयार करके देंगे गाड़ी।